नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। जेएनयू एक बार फिर से विवाद में है और विवाद की वजह कोई नारेबाजी नहीं, टुकड़े टुकड़े गैंग नहीं, लेकिन टुकड़े टुकड़े गैंग से भी जुड़ा हुआ है। मसला क्या है? मसला ये है कि एक विश्वविख्यात इतिहासकार, उससे जेएनयू प्रशासन ने सीवी मांग ली। ये इतिहासकार रोमिला थापर हैं। अब रोमिला थापर जैसे विश्वविख्यात, जिसको पूरी दुनिया जानती हो, वैसे प्रोफेसर से सीवी की डिमांड हो गई तो मामला तो गंभीर है ही। और सोशल मीडिया में इस खबर के आते ही जो है बवाल मच गया। कई लोगों ने ट्वीट्स वगैरह करने शुरू कर दिए, बड़े बड़े लोग, खास करके लेफ्ट लिबरल गैंग, और ब्ला ब्ला बहुत सारी चीज़ें हुई हैं इस खबर को लेकर के। लेकिन इस खबर को आज हम समझने की कोशिश करेंगे कि मसला है आखिर क्या। पहली बात कि प्रोफेसर एमरिटस या एमरिटा, कोई अलग अलग प्रोनाउंसिएशन से कहते हैं इसको, तो ये प्रोफेसर एमरिटस जो है वो आखिर होता क्या है? इसका मतलब बहुत ही आसान है, अवकाश प्राप्त प्रोफेसर्स। वैसे प्रोफेसर जो छुट्टी के बाद भी, रिटायरमेंट के बाद भी फैकल्टी में बने रहते हैं और वो अपने छात्रों को जो है वो गाइड करते रहते हैं। लेकिन अब आपने हिम्मत कैसे कर ली कि रोमिला थापर जैसे महान इतिहासकार को आप सीवी की डिमांड आपने कैसे कर दी? तो इसको लेकर के सबसे पहला जो है विरोध जो है वो जेएनयू के अंदर शुरू हुआ। वहाँ के शिक्षक संघ ने विश्वविद्यालय प्रशासन की ओर से इतिहासकार रोमिला थापर से प्रोफेसर एमरिटस पद बनाने के लिए या बने रहने के लिए बायोडाटा मांगने के फैसले को सीधा सीधी उन्होंने कहा कि ये राजनीतिक रूप से प्रेरित है। मतलब ये जो मांगा गया है ये बेसिकली एक पॉलिटिकल मसला है। पॉलिटिकल मसला क्यों है? क्योंकि वो बताते हैं कि भाई चूंकि ये मोदी सरकार के खिलाफ बोलती हैं, बहुत मुखर हैं, इसलिए जो है उनको जो है जलील करने के लिए बायोडाटा मंगवाया गया है। अब जेएनयूटीए ने जब ये आरोप लगाया तो जेएनयू प्रशासन की तरफ से भी एक जवाब आया। जवाब ये आया कि ये मसला उतना गंभीर नहीं है जितना जो सोशल मीडिया में बनाया जा रहा है। ये बेसिकली जो है यूनिवर्सिटी जो प्रोफेसर एमरिटस के पद की नियुक्ति के लिए जो कानून है, जो अध्यादेश है, उसका जो है वो पालन कर रहा है विश्वविद्यालय ने यह भी कहा कि अध्यादेश के मुताबिक विश्वविद्यालय के लिए यह ज़रूरी है कि उन सभी को पत्र लिखे जो 75 साल की उम्र पार कर चुके हैं, ताकि उनकी उपलब्धता और विश्वविद्यालय के साथ उनके संबंध को जारी रखने के लिए उनकी इच्छा का पता चल सके और वो क्या कर रहे हैं, किस तरह से अब तक जो है वो स्टूडेंट्स को गाइड कर रहे हैं, ये भी पता चल सके। और ये पत्र सिर्फ उन प्रोफेसर एमरिटस को लिखे गए हैं जो इस श्रेणी में आते हैं। मतलब ये कि बहुत सारे प्रोफेसर जो हैं प्रोफेसर एमरिटस हैं जेएनयू के अंदर में, लेकिन वैसे लोगों को चिट्ठी लिखी गई है जो 75 साल की उम्र क्रॉस कर गए हैं। मतलब ऐसा कि ये अकेला चिट्ठी जो है रोमिला थापर को नहीं लिखा गया है, ये चिट्ठी जो है और भी लोगों को लिखी गई है। इसमें से कुल मिलाकर के 21 चिट्ठियां लिखी गई हैं, जिसमें से 17 सोशल साइंसेज और अलग डिपार्टमेंट्स के हैं और 4 साइंस डिपार्टमेंट के हैं। विश्वविद्यालय ने यह भी स्पष्ट किया कि यह पत्र उनकी सेवा को खत्म करने के लिए नहीं है। ऐसा नहीं कि रोमिला थापर को इसलिए चिट्ठी लिखा गया है कि आप सीवी जमा करें और उसके बाद उस पर हम विचार करेंगे और उसको आपकी सेवाओं को जो है ख़त्म कर देंगे, बंद कर देंगे। लेकिन जेएनयूटीए तो पहले ही इसे पॉलिटिकल करार दिया। और अब जो है एक और बयान आया कि जिसमें कहा गया कि ये जानबूझकर किया गया प्रयास है और जो प्रशासन जो है, जेएनयू प्रशासन जो है, इस तरह के लोगों को जो है वो बेइज्जत करना चाहते हैं, उसको जो है पब्लिकली जो है उसके साथ जो खिलवाड़ कर रहे हैं उनके इमेज के साथ, कि जो वर्तमान सरकार के जो है वो बिल्कुल अपोज में या वो बात करते हैं। ये वही बात है, ये वैसी ही बात है जैसे कि हम कहते हैं कि इस देश में बोलने की आज़ादी नहीं है, फासिज्म आ गया है, जो भी सरकार के खिलाफ बोलता है उसे जो है वो परेशान किया जाता है। लेकिन यहाँ ऐसी बात नहीं है, क्योंकि समझने वाली बात क्या है कि ये मसला सिर्फ रोमिला थापर का नहीं है। लेकिन ये मसला ऐसा हुआ क्यों कि सिर्फ और सिर्फ जो है आप देखिए लेफ्ट लिबरल कबाल जो इस देश के अंदर में और जो ट्वीट करने वाले लोग हैं, सब लोगों ने सिर्फ रोमिला थापर को ही क्यों उठा लिया?
ऐसी क्या बात है रोमिला थापर में कि भाई अगर आपको कोई बात करनी थी तो आप बात करते उन सारी के सारे 21 प्रोफेसर्स के जिनको जिनको ये चिट्ठी गई है। लेकिन मसला क्या बन गया? मसला बन गया रोमिला थापर का। अब मैं यकीन के साथ कह सकता हूं कि ज़्यादातर लोग जो इस वीडियो को देख रहे होंगे वो रोमिला थापर के बारे में जानते नहीं होंगे, तो इसलिए बताना ज़रूरी है कि ये जो विवाद इतना बड़ा जो बना है उसके पीछे की कहानी क्या है। तो पहले ये समझना ज़रूरी है कि रोमिला थापर हैं कौन। तो वो एक विश्वविख्यात इतिहास की प्रोफेसर हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है, और बहुत बड़ा उन्होंने इतिहास में काम किया है। लेकिन इतिहास में काम करना और सही इतिहास बताना ये दोनों अलग अलग बातें हैं। उन्होंने क्या बताया, कैसी इतिहास लिखी उन्होंने? तो पहली बात उन्होंने जो बताई पूरे देश को कि हम यहाँ के ओरिजिनल निवासी नहीं हैं। जो नॉर्थ इंडिया में हम लोग हैं वो सब आर्यन हैं, कहाँ से आए पता नहीं। वो आर्यन कौन थे? तो वो एक खाना बदोश घुमक्कड़ कबीलाई लोग थे जिनके पास रथ था, और ये लोग जो आए और जो पूरी इंडस वैली सिविलाइजेशन जो है वो उसको जो है तहस नहस कर दिया और अपना आधिपत्य जो है यहाँ पे जमा दिया। ये ऐसा इतिहास है जिस पे सवाल उठता है, सवाल उठना भी चाहिए, क्योंकि उनकी थ्योरी ये है कि जो लोग कबीलाई थे, जो घुमक्कड़ थे, जो ट्राइबल किस्म के लोग थे, उनके पास वो गीता लेकर के घूम रहे थे, वो सारे लैंग्वेज को लेकर के घूम रहे थे, और जो लोग शहर में रह रहे थे, स्विमिंग पूल में नहा रहे थे, ये बेवकूफ़ लोग थे इंडस वैली सिविलाइजेशन में। और ये लोग जो है इनके पास न लैंग्वेज था, न इनके पास कोई गीता था, न कोई धर्म ग्रंथ था, लेकिन ये लोग जो है शहर में रहते थे। तो बहुत सारे कंट्रडिक्शंस हैं, तो उसको लेकर के इनका काफ़ी जो है बिल्कुल क्रिटिसिज्म हुआ। और जो नए नए साइंटिफिक रिसर्च जो आ रहे हैं, चाहे वो जीन को लेकर के है या फिर डीएनए को लेकर के है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसको लेकर के इनके इतिहास के ऊपर जो है फंडामेंटल सवाल जो है उस पर उठ रहे हैं। तो खैर ये एक विवाद है, अलग अलग लोग हैं। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज़ मैं एक दूसरी बात मैं बताता हूँ, ये बेसिकली एक एक्टिविस्ट भी हैं। ये वो इतिहासकार, माने उन इतिहासकारों में इनकी गिनती होती है जिन्होंने वो पिटीशन लिखा था जब बाबरी मस्जिद और राम मंदिर का जो है मसला आया था, और इन्होंने दावा किया था कि जो मंदिर है, जो वहाँ पे बाबरी मस्जिद जहाँ पे बनी थी, उसके नीचे कभी कोई मंदिर रहा ही नहीं। और इन लोगों ने पूरा पिटीशन पूरे जेएनयू में। तो ये एक इतिहासकार होने के साथ साथ एक एक्टिविस्ट भी हैं। बाकायदा इन्होंने पूरा सिग्नेचर कैंपेन चलाया था, सारे देश भर के इतिहासकारों को इकट्ठा करके, और कई लोगों को इन्होंने तैयार करके भेजा था इलाहाबाद हाईकोर्ट में कि वो इतिहासकार एक न्यूट्रल एक्सपर्ट बनकर के जजेस को ये बताए कि नीचे कुछ नहीं है। लेकिन जब खुदाई हुई तो इनके इतिहास की क्या हुई? टांटाइफिस। तो वो जो है बिल्कुल इतिहास जो है वो एक एक्टिविस्ट हैं। तो वो इसलिए ये कहना कि भाई बिल्कुल ही वो एकदम गंगा में नहाया हुआ लोग हैं, ये लोग सिर्फ एकेडमिक न्यूट्रल लोग हैं, तो वो भी जो है बात नहीं है। लेकिन अच्छी बात है, अगर कोई इतिहासकार है, कोई एक्टिविज्म करता है, कोई विचारधारा को भी मानता है, तो उसमें कोई बुराई नहीं है। लेकिन अगर आप फिर ये कहेंगे कि इनोसेंट भी बनेंगे और आप जो है राजनीति भी करेंगे, तो वो दोनों दोहरा मापदंड जो है वो नहीं चलेगा। और ये जनता को पता होनी चाहिए कि भाई ये जो हो रहा है वो आखिर क्यों हो रहा है। पॉलिटिकल है, हो सकता है, लेकिन अलग अलग दोनों की तरफ से दलील दी गई है। एक और इंटरेस्टिंग बात है रोमिला थापर के बारे में, ये बेसिकली इतिहास की अरुंधति राय है। अरुंधति राय क्यों? अरुंधति राय भी बोलती है कोई हिंदुस्तान नहीं, कोई नेशनलिज्म नहीं, कोई देश नहीं, है ना। वो खुद को अपने आप को रिपब्लिक मानती हैं। तो उसी हिसाब से रोमिला थापर का भी नेचर बिल्कुल सेम है। उनको दो बार जो है पद्म भूषण अवार्ड के लिए जो है नोमिनेट किया गया, लेकिन दोनों बार इन्होंने कह दिया कि वो नहीं लेंगी, मना कर दिया उन्होंने। मना क्यों किया? वो बोले कि मैं सिर्फ एकेडमिक इंस्टीट्यूशन से ही अवार्ड लेती हूँ, और जहाँ भी कहीं स्टेट अवार्ड होता है, जहाँ कोई सरकार देती है, तो वो अवार्ड नहीं लेती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि उन्होंने
बाकायदा जो है जो पद्म भूषण अवार्ड्स जो हैं उसकी उनकी तौहीन उनकी उसकी बेइज्जती की थी। और ये इसमें कोई डाउट मुझे तो नहीं है, क्योंकि एक अवार्ड है जिसका नाम है क्लूज प्राइज़। ये बेसिकली अमेरिका में वहाँ के जो लाइब्रेरी ऑफ कांग्रेस, जो कांग्रेस की जो लाइब्रेरी है उसके ज़रिए वो दिया जाता है। वो कांग्रेस का ही लाइब्रेरी है और वो पूरा जो प्राइज़ मनी उसमें $1 मिलियन है, 10 लाख डॉलर। और ये जो पूरा जो प्राइज़ जो है वो अमेरिका की सरकार के द्वारा दिया जाता है। और ये क्लूज प्राइज़ जो है वो इन्होंने 2008 में ली थी, एक और प्रोफेसर है पीटर ब्राउन के साथ, वो को विनर थी ये। तो कहने का मतलब ये कि अगर अमेरिका की सरकार की तरफ से $1 मिलियन का प्राइज़ अगर मिलता है, प्रेस्टीजियस प्राइज़ है, इसमें कोई डाउट नहीं है, मैं इस बात को मैं कह रहा हूँ। अगर वो पैसा सरकार के खजाने से आ रहा है, वो अवार्ड जो है वहां अमेरिका की सरकार दे रही है, तो उसको एक्सेप्ट कर लेना और पद्म विभूषण को ये बात करके ठुकरा देना कि मैं किसी सरकार से जो है कोई प्राइज़ नहीं लेती, ये एक दोहरापन है। और आखिर में मैं आपको बता दूं कि ये जो मसला जो पूरा उठा है इसकी पूरी हकीकत क्या है। ये जो बवाला मचाए हुए हैं कि भाई क्यों CV मांग लिया आपने, तो दरअसल ये फैसला कि प्रोफेसर एमरेटस जितने यूनिवर्सिटीज़ में हैं उनके परफॉर्मेंस का, उनके कंट्रीब्यूशन का रिव्यू करने का फैसला ये 2008 में हुआ था यूपीए की सरकार में। यूपीए की सरकार में, वो भी उस दौरान जिसमें अर्जुन सिंह HRD मिनिस्टर थे। और ये जो फैसला यूजीसी आया, यूजीसी से जो फैसला आता है फिर उसके अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ का अपना अपना तरीका है, उस फैसले को कैसे लागू करने का वो अलग तरीका है। तो वो फैसला अब तक टलता चला आ रहा था जेएनयू के अंदर में। वो क्यों चलता चला आ रहा था? क्योंकि ज़्यादातर जो प्रोफेसर जो हैं वहाँ पे, प्रोफेसर एमरेटस जो हैं वो सब लेफ्टिस्ट हैं, और इसलिए ये मसला टल रहा था। तो पिछले साल इस मसले को फिर से उठाया गया। मतलब आप समझ लीजिए, फैसला कांग्रेस के यूपीए के दौरान 2008 में लिया गया, जिसपे वो प्रशासन कार्रवाई कब करती है? पिछले साल। और फिर वो रिव्यू क्या करती है कि वैसे प्रोफेसर जो 75 साल से ऊपर चले गए हैं उनको चिट्ठी लिखा जाए। और मैं आपको उसमें बता दूं कि इसमें बहुत बड़े बड़े नाम हैं, और प्रोफेसर एमरेटस बनाना ना बनाना जेएनयू के अंदर में, चूंकि मैं इसे करीब से जानता हूं, इसकी एक अलग बहुत गंदी और बहुत भद्दी राजनीति है। बड़े बड़े प्रोफेसर्स को जो है एमरेटस का स्टेटस नहीं दिया गया। किसी किसी को तो एक फुलझड़ी थमा दिया जाता है कि प्रोफेसर ऑफ एमिनेंस, और उनको जो है लटका दिया जाता है। लेकिन ये इस तरह की चीज़ें जो जेएनयू से बाहर आ रही हैं, मैं एक और एग्जांपल देता हूं कि जो जेएनयू के वीसी रह चुके हैं, प्रोफेसर आशीष दत्ता, जीनोम के ऊपर बहुत काम है, पूरी दुनिया में उनका नाम है, उनको भी चिट्ठी लिखी गई है। तो क्या ये मान लिया जाए कि भाई सबको बेइज्जत करने के लिए किया जा रहा है? ये मसला जो उठा है, जो चाहे वो शशि थरूर हों, चाहे वो जावेद साहब हों, चाहे बहुत सारे लोगों जिन लोगों ने इसके ऊपर जो तनकीद की है और जो है ट्विटर के ऊपर जो है बवाला मचाया है, अगर वो ये कहते कि जो 21 के 21 प्रोफेसर्स हैं उनके खिलाफ जो है इस तरह के CV नहीं मंगाना चाहिए, क्योंकि जो प्रोफेसर एमरेटस जो बना है वो कोई छोटा मोटा प्रोफेसर नहीं होता। उनका अपने आप में, अपने सब्जेक्ट में, अपने डिपार्टमेंट में एक उनका नाम होता है, तब आप उसको प्रोफेसर एमरेटस बनाते हैं। और उसको अगर आप रिव्यू कर रहे हैं तो 21 के 21 के साथ नाइंसाफ़ी अगर आप ये कहते तो बात समझ में आती। लेकिन चूंकि आपको राजनीति करनी है, आपको किसी तरीके से वो डिबेट को जो लेकर के आना है कि इस देश में जो है विपक्ष की आवाज़ को जो है बंद किया जा रहा है, यहाँ फासिज्म आ गया है, यहाँ पे जो है RSS की सरकार चल रही है, तो ब्ला ब्ला, अगर आप ये नैरेटिव लागू करना चाहते हैं तो आप शौक से करें, इसमें कोई बुराई नहीं है। तो फिर आपको इस तरह के क्रिटिसिज्म को भी समझना होगा, उसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि ये जो पूरा का पूरा जो तमाशा रोमिला थापर के नाम पे किया गया है वो एक सो कह सकते हैं कि बिल्कुल ही वाहियात है। आप देखते रहिए ओपिनियन पोस्ट इंटरनेट टीवी। हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।
और बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे वीडियोस आप तक जल्द से जल्द पहुंचे। धन्यवाद।